क्या आपके भी घुटनों में से कट कट की आवाज आती है, जिसका मुख्य कारण हो सकता है जैसे जोड़ों के अंदर गैस का गुब्बारा फटना, जांग या हिप की मांसपेशियों का कमजोर होना, घुटने के आसपास की मांसपेशियों का टाइट होना, पुरानी हल्की चोट या कार्टिलेज में खिंचाव होना, ज्यादा काम करना या लंबे समय तक बैठना। पर कुछ जरूरी एक्सरसाइज करके इसे ठीक कर सकते हैं, जैसे जांग मजबूत करें मिनी स्क्वाट या वॉल सिट करके, हिप और ग्लूट मजबूत करें ब्रिज या साइड लेग लिफ्ट एक्सरसाइज करके, हैमस्ट्रिंग और काफ स्ट्रेच करें, लंबे समय तक ना बैठे, हर 45 से 60 मिनट में चले, फटे खिसे जूते चप्पल ना पहने। धन्यवाद।